स्नोरिंग से सांस रुकना, जिससे स्लीप एपनिया कहते हैं, हृदय रोग, डायबिटीज और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का कारण भी बन सकता है। नंबर 2 है हार्ट प्रॉब्लम्स। क्रॉनिक स्नोरिंग और स्लीप एपनिया के कारण हृदय रोगों में का खतरा बढ़ जाता है। नींद के समय सांस लेने में तकलीफ से हृदय पे एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ता है, जिससे हृदय रोग जैसे बीमारियों का खतरा हो सकता है। नंबर 3 है हाई ब्लड प्रेशर। स्नोरिंग के कारण सांस लेने में तकलीफ से हवा के रास्ते में बाधा हो सकती है, जिससे रक्तचाप बढ़ सकता है। इसे हाई ब्लड प्रेशर और भी समस्याओं का कारण बन सकता है।